ये जो देख रहे हैं एक्वा फ्रेश का वाटर प्यूरीफायर है। इसमें समस्या ये था कि ये जो सामने दिख रहा है नल, ये नल से पानी लीकेज कर रहा था, मतलब नल टूट गया था और इसका सर्विस भी करना था। तो हम लोग नल ये देखिए लगा चुके हैं और सर्विस भी ये कर दिए। इसका देखिए बाउल कितना गंदा है, फिल्टर बहुत ही ज़्यादा गंदा था। तभी इसको भी हम लोग चेंज करेंगे और ओके कर देंगे। तो ये देखिए बाउल वगैरह लगा करके चेंज करके चालू कर दिए। देखिए रिजेक्ट पानी भी अच्छा दे रहा है।